आज नहीं बदले तो कल भी वही रहोगे। ज्यादातर लोग जिंदगी में एक ही गलती करते हैं, सोचते बहुत हैं, करते कम हैं। वो सही समय का इंतजार करते हैं, सही मौके का इंतजार करते हैं और फिर कहते हैं शायद कल करूंगा। लेकिन सच ये है, मौके कभी सही नहीं होते, उन्हें बनाया जाता है। जो आज डर के बावजूद एक छोटा कदम उठा लेता है, वो कल भीड़ से आगे खड़ा होता है। याद रखो, हार अचानक नहीं होती, वो रोज के बहानों से बनती है, और जीत वो रोज के छोटे फैसलों से। तो आज एक फैसला कर लो, सोचना कम, करना ज्यादा।